Okay. So today we are here for a three-letter word restaurant launch formula. Welcome to the RLF overview, restaurant launch formula overview. Be present, take action for these 2 days, Saturday and Sunday. Aaj Saturday hai, kal Sunday hai. 2 din ke liye aapne action leni hai. Get yourself in a quiet room, free from all distractions, and start taking notes. Let me first check whether everybody is following. Was that okay, guys? Everybody is following? Can't see the presentation. Okay. Let me share the screen directly. Can we see the screen now? Okay, just a moment. Let me log into this thing here. I don't know what's wrong with it. I'm so sorry, guys. There is some issue with this. Just give me a moment and I will sort it out. Okay. There is some issue with this. I think I've been logged out by somebody. I don't know what. Give me a moment. I don't know what seems to be the issue. I used to do this every day on YouTube, but this is the first time I'm trying it on Zoom. मैं बोला Zoom में थोड़ा आपको live ले लेंगे और मीटिंग्स जो है एवरीबडी कैन सी द लिंक. Can everybody see the presentation now? Give me a yes. No, no. You can hear my voice? Somebody saying yes, somebody saying no. I am not able to hear what is happening. Just a word. Voice can hear, presentation can know. Okay. Give me a moment, guys. Okay. Your screen has been shared successfully. Please open PPT. Okay. Now, is the PPT viewable? Okay, great. So let me do this like this only. I'm not going to go full screen because I think there is some issue with the full screen.
Yeah. So, as far as the RLF goes, let me start it. As far as the RLF goes, be present, take action, get yourself in a quiet room, free from distractions, and start taking notes. We are learning over here, so please be open to learning. जैसे कि मैंने आपको बोला कि आपके दिमाग का जो स्लेट है उसको क्लीन रखिए, ज्यादा उसमें मुझे ये आता है, मुझे वो आता है, और मिक्स मत कीजिए. जो मैं बोल रहा हूँ वो चीज आप कीजिए, उससे आपको सक्सेसफुल रेस्टोरेंट बनाने में काफी मदद होगी, क्लैरिटी मिलेगी, स्पष्टता मिलेगी. आफ्टर दिस टू डेज यू विल नो मोर अबाउट रेस्टोरेंट बिजनेस देन द 99% ऑफ द पॉपुलेशन. सो दिस इज नॉट अ क्लेम, दिस इज बेसिकली what I do. 20 साल से I am a restaurateur, I am a hotelier and a founder of Get Your Restaurant. पिछले 20 साल से मैं restaurant चला रहा हूँ, खुद के hotel चला रहा हूँ. मेरे 40 room का resort है, there are a lot of marriages, weekend resort. It's called as the Kamat Residency Nature Resort. In fact, some of you guys have stayed in that resort. And my restaurants are called as Govindashram. It's a Govindashram brand of restaurants. We have one in Girgaon, we have one in Dombivli, we have one in Kalyan, owned by our family. And I have set up multiple restaurants for various peoples across all the country. So all the country say various alag alag jagah pe hum logon ne restaurant set up kiye. Back in the day when I used to do a lot of consulting, I live in Mumbai with my wife and my two daughters. So let me tell you the myth about restaurant business. Pehla myth hai ki only restaurant owners can start a restaurant. Can you follow? Are you following this, guys? Give me a yes. Okay, cool. So the first myth about this is only restaurant owners can start a restaurant. This is one of the biggest myths actually. ऐसा जरूरी नहीं है, और मैं ये क्यों है वो आगे जाके आपको बताने वाला हूँ. दूसरा myth है कि you need a hotel management degree in order to start a restaurant. So frankly speaking, my take on that is, if you want to do a job in a restaurant business, if you want to work in a five-star hotel, if you want to have a career in a five-star business, then the certification is necessary. If you want to open a restaurant, then restaurant management ki aapko koi zarurat nahi hai. It is more or less like handling any other business. And frankly speaking, without any controversy, I would like to say ki hotel management mein aapko hotel chalana kaise hai ya hotel kholna kaise hai, wo nahi sikhate hai. Hotel के हर एक डिपार्टमेंट में काम कैसा करना है वो सिखाते हैं. फूड प्रोडक्शन होता है, हाउसकीपिंग होता है, एफएनबी होता है, बाकी का सब चीजें होते हैं. सो द फोर्थ पॉइंट इज वर्किंग क्लास पीपल कैन नॉट स्टार्ट अ बिजनेस. एनीबॉडी कैन स्टार्ट दिस बिजनेस एज लॉन्ग एज यू हैव फेथ इन योरसेल्फ, यू हैव फोकस ऑन द बिजनेस. एंड द फिफ्थ इज, बहुत बार हम लोग को बचपन से बोला जाता है कि डोंट रन आफ्टर मनी, पैसा बुरा होता है, पैसे के पीछे मत भागो, ये मत करो, वो मत करो. सो दीज आर ऑल मिथ्स. इसको आपको छोड़ देना है. एंड इट इज नॉट योर फॉल्ट बेसिकली. अभी तक अगर आपको ऐसा लग रहा हो कि यार मैं रेस्टोरेंट नहीं खोल पा रहा हूँ या मुझे कुछ नॉलेज नहीं है, इसमें आपकी कोई गलती नहीं है. आपका जो फियर ऑफ फेलियर है इट इज बिकॉज यू डोंट अंडरस्टैंड दिस बिजनेस. आपको बिजनेस के बारे में अंडरस्टैंडिंग नहीं है, और अंडरस्टैंडिंग और एक्सपीरियंस इसके लिए नहीं है क्योंकि ये कभी आपने किया नहीं है, बिकॉज यू हैव नेवर डन इट. सो वंस यू स्टार्ट डूइंग इट, वंस यू हैव यू स्टार्ट अंडरस्टैंडिंग द बिजनेस, यू विल गेट कॉन्फिडेंस. एंड वंस यू गेट द कॉन्फिडेंस, you will start implementing things, and once you start implementing things, you will start getting results and profits. So it's all about the mindset. ये हमेशा यहाँ पे बहुत बार लोग बोलते हैं, अरे यार ये क्या चीज करते हो आप जिससे आप इतने सक्सेसफुल हो. मैं हमेशा बोलता हूँ, I always work on my mindset. It is all about your mindset. So let me give you little bit of facts about the restaurant business. First is, most of the restaurant chains. Just a moment, I like to admit some more people if they are not here. Yeah. So most of the restaurant chains have been started by people who have not having any expertise in this business. बहुत restaurant जो owners हैं वो लोगों को खुद को वो लोगों ने खुद में कोई बहुत बड़ा experiences लिया नहीं है, या वही कोई बहुत बड़े hotel के खानदान से नहीं है. ये जो मेरे दादाजी है Mr. गोविंद राय कामत, उन्होंने गांव से आके यहाँ पे आके खुद का रेस्टोरेंट खोला. इट इज दैट इजी फ्रेंकली स्पीकिंग. ऑल्दो उन्होंने बहुत सारे हार्डशिप्स लिए, तकलीफ लिया, बट उन्होंने सीख के खुद का रेस्टोरेंट खोला. आप अगर मैकडोनाल्ड का बर्गर खा रहे हो, तो मैकडोनाल्ड का बर्गर खाने के टाइम पे जो रेक रॉक है, ही वॉज अ मिक्सर सेल्समैन.
जो मिल्कशेक का मिक्सर होता है उसका सेल्समैन था, ही हैड नथिंग टू डू विद द रनिंग ऑफ द रेस्टोरेंट बिजनेस. अपने आपने केएफसी का अगर केंटुकी फ्राइड चिकन खाया होगा, फ्राइड चिकन खाया होगा, तो उन्होंने भी कोई होटल मैनेजमेंट नहीं किया हुआ है. सो दीज ऑल थिंग्स आर अ मिथ. इट इज ऑल अबाउट 20% स्ट्रैटेजी, 20% जो मैं आपको बोलूंगा, लेकिन 80% आपका माइंडसेट है. सो आपने आपके माइंडसेट पे वर्क करना चाहिए. इट्स ऑल अबाउट हैविंग द विनिंग माइंडसेट. बिलीव इन योरसेल्फ. एनीबडी कैन डू इट एज लॉन्ग एज यू हैव फेथ इन योरसेल्फ. आपको खुद के ऊपर भरोसा होना चाहिए. यू डोंट नीड अ होटल मैनेजमेंट डिग्री. आपका बिजनेस कोई बहुत बड़ा फैमिली से, बिजनेस फैमिली से रिलेटेड आपका लाइफ नहीं होना चाहिए. स्टडी अंडरस्टैंड, आप स्टडी कीजिए, अंडरस्टैंड कीजिए द बेसिक्स ऑफ द एंड टेक इन्फॉर्म डिसीजन. इन्फॉर्म डिसीजन लीजिए, आप सक्सेसफुल होंगे. एंड यू इफ यू फॉलो वॉट आई टेल यू, यू विल सक्सीड. जैसे कि मैंने पहले बोला था कि आप अगर उसके अंदर भी बहुत सारे बोलते हैं ना वो व्यूज निकालते रहेंगे, मुझे ऐसा लगता है ऐसा होना चाहिए वैसा होना चाहिए, फिर आप सक्सेसफुल नहीं होंगे. सॉरी टू टेल यू, बट फॉलो द मास्टर एंड यू विल रीच देयर. वो ये कहावत है कि अगर आपको किधर पहुंचना है तो एक गुरु, जो जो गुरु ने वहां वो किया है उनको पकड़ो और उनका वो जो बोलेंगे वो काम करो. सिंपल. तो व्हाट्स सो स्पेशल अबाउट द रेस्टोरेंट बिजनेस? रेस्टोरेंटर जो सक्सेसफुल है उनके बारे में स्पेशल चीज क्या है? दे हैव बीन डूइंग इट ईयर आफ्टर ईयर. वो हर साल वही करते आ रहे हैं. देयर इज नो गॉड गिफ्ट इन दिस बिजनेस. कोई भी बिजनेस में गॉड गिफ्ट नहीं होता है उनका. वो जो बार बार करते आ रहे हैं उसके लिए वो हैप्पी है. एंड आई थिंक विद द राइट माइंडसेट, आपके पास अगर राइट माइंडसेट होगा और राइट गाइडेंस होगा, एनीबडी कैन ओपन अ रेस्टोरेंट. सो दिस इज माय मेंटर, हिज नेम इज टोनी रॉबिन्स. सो एनीबडी नोज टोनी रॉबिन्स? गिव मी अ यस. मोस्ट ऑफ यू मस्ट नो. दोज हु डोंट शुड ऑलवेज फॉलो हिम. There's so many people joining in. Absolutely, okay. Lot of you know. Great. Amazing. So, Tony Robbins always says that if you want to be successful, find someone who has achieved the results you want and copy what they do and you will have the same. So, jinhone jo kiya hai, unko find, matlab unko search kijiye, unko puchiye, aapne kya kya kiya aur wo steps follow kijiye. अब आपका ट्रायल एंड एरर करते रहेंगे, आप पहुंचेंगे वहां पे, लेकिन 2 साल में पहुंचने की जगह पे आप 20 साल में पहुंचेंगे, तो उसका भी क्या मतलब है? सो मेक श्योर दैट यू हैव दैट इन माइंड. सक्सेस ऑलवेज लीव्स क्लूज. दिस इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग विच आई बिलीव यू शुड राइट इट डाउन. सक्सेस लीव्स क्लूज. इट इज वेरी इजी टू फॉलो अ सक्सेसफुल पर्सन बिकॉज ही ऑलवेज लीव्स क्लूज. उसने क्या क्या किया वो मालूम पड़ता है. अगर उनसे बात करोगे तो वो इमीडिएटली आपको बता देंगे. दिस इज नॉट लाइक यार मैं ये क्यों बताऊं या ऐसा है. इट इज अ वेरी वेरी इजी थिंग टू डू. सो माय प्रूवन मेथड इज कॉल्ड एज द रेस्टोरेंट बिल्डिंग रोडमैप. ये रोडमैप में मैंने आपको हर एक चीज का स्टेप बाय स्टेप दिया हुआ है. सिलेक्टिंग अ लोकेशन, जो आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ ये जो मेरा प्रेजेंटेशन होने के बाद. उसके बाद क्रिएटिंग अ कंसेप्ट, कौन सा कंसेप्ट आप चूज करें. उसके बाद अरेंजिंग कैपिटल, आपका कौन सा टाइप का कस्टमर होना चाहिए. कैसे सिलेक्शन ऑफ द प्रॉपर्टी करते हैं, कैसे आपका रेस्टोरेंट प्लान करते हैं, कैसे आपका ये सब पूरा जो सक्सेस का स्टेप्स है, इसमें से 2-3 स्टेप्स के बारे में हम लोग आज और कल बात करने वाले हैं. और उसके बाद ये पूरा जो करिकुलम है वैसा आपने फॉलो किया तो ही आप आपका खुद का रेस्टोरेंट कर पाएंगे. सो आज है ना, मैं हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज के बारे में बात करेंगे. ये जो ट्राइंगल है ये आपके लाइफ का सबसे इंपॉर्टेंट ट्राइंगल होना चाहिए. फर्स्ट इज द राइट लोकेशन रेस्टोरेंट के लिए. Second is the right concept and third is the target clientele. What should be your target clientele? ये तीनों को जब भी आप साथ में लाते हो तभी आप खुद का रेस्टोरेंट बना पाते हो. So make sure you have that in mind when you work on your restaurant. This is one of the most important things you should think of and keep calm. शांति रखो, सिस्टम फॉलो करो और हो जाएगा वो. जैसे जैसे आप उसमें पैनिक होने का जरूरत नहीं है और ज्यादा ये होने का जरूरत नहीं है. अभी मैं आपके मन में क्या चल रहा है वो बोलता हूँ. बहुत सारे लोग हैं उनके मन में होगा. गिव मी अ यस इफ हाउ मेनी पीपल आर नर्वस अबाउट कोरोना पेंडेमिक. किन लोग, कितने लोगों को लगता है कि कोरोना के बाद रेस्टोरेंट बिजनेस ठप हो जाएगा? गिव मी अ यस एंड इट्स फाइन. देयर इज नो राइट और रॉन्ग आंसर. गिव मी अ यस, गिव मी अ नो, व्हाटएवर यू फील गिव मी. आई वुड लव टू नो हाउ मेनी पीपल. इनफैक्ट मैं इसके ऊपर एक पोल बनाने वाला था लेकिन मैं फिर वो जो सर्वे का पोल रहता है मैं बोला यार उतना सब
झमेले में कौन पड़ेगा, डायरेक्टली आपसे लाइव बोल देता हूँ. सम ऑफ यू आर सेइंग यस, सम ऑफ यू आर सेइंग नो. सो आई एम गोइंग टू गिव यू अ सर्टन स्टैटिस्टिक्स विच विल रियली टर्न ऑल योर नोज इन टू यस. जिन लोगों का नो है वो तो अच्छी बात है, जिन लोगों का यस है, जिन लोगों को लगता है कि कोरोना की वजह से रेस्टोरेंट बिजनेस खतरे में है, उनका मैं पैराडाइम शिफ्ट करने वाला हूँ. पैराडाइम मतलब पैराडाइम का एग्जैक्ट मुझे गूगल का मतलब डेफिनेशन तो पता नहीं है, बट पैराडाइम सर्टेन वे यू थिंक. ये जो पैराडाइम है, ये पैराडाइम में आपका शिफ्ट करने वाला. तो वेट फॉर इट, यू आर गोइंग टू बी ब्लोन विद व्हाट आई हैव इन स्टोर फॉर यू. सो लेट मी आस्क यू अ क्वेश्चन, इज कोरोना अ कर्स और अ बून? व्हाट डू यू थिंक कोरोना इज, वेदर ये एक शाप है अपने लिए? ऑफकोर्स फिजिकली तो मतलब ये लोगों की जान ले चुका है, ये फिजिकली लोगों को बीमार कर रहा है, लोगों को तकलीफ हो रही है, तो फिजिकली तो ये सबसे बड़ा शाप है. मैं बिजनेस के एंगल से बोल रहा हूँ, रेस्टोरेंट इंडस्ट्री के बिजनेस के एंगल से बोल रहा हूँ. वेयर डू यू थिंक, इज इट अ कर्स और अ बून? आई डोंट वॉन्ट टू गो ऑन द ह्यूमैनिटी साइड ऑफ इट, आई वॉन्ट टू गो ऑन द बिजनेस साइड ऑफ इट. Many of you guys are smart for thinking of this as a boon. Amazing. I was not expecting that. Great. Some of you are thinking as a curse, and that's fine. No problem. No problem. No problem. I'm waiting for some more answers. Amazing. Amazing. So, let me give you some statistics. I've just pulled it out. Internet se pull out kiya hai. रेस्टोरेंट में 10 रेस्टोरेंट में से 4 रेस्टोरेंट शट हो जाएंगे. 4 आउट ऑफ 10 विल शट डाउन. कोरोना वायरस आउटब्रेक अनसेटल्स इंडियन रेस्टोरेंट्स. ये अभी का स्टैटिस्टिक्स, आई थिंक ये 1 या 2 महीने पहले का है. जून 8 का स्टैटिस्टिक्स है ये अगर आप देखेंगे तो. दूसरा है, योर रेस्टोरेंट माइट नॉट ओपन आफ्टर कोरोना लॉकडाउन. आपका जो जूना रेस्टोरेंट जो था वो ओपन नहीं हो पाएगा. सो इज इट अ ब्लेसिंग इन डिसगाइज? वी एज रेस्टोरेंट ओनर्स थिंक दैट इट इज अ ब्लेसिंग इन डिसगाइज. Let me tell you why it is a boon. 40% of existing restaurants will shut down. मेरे हिसाब से अभी जितने restaurants हैं उसमें 40-50% restaurant आगे जाके खुलेंगे ही नहीं. कोई खुल मतलब क्योंकि staff भी निकल चुका है, staff वापिस आएगा कि नहीं. लोग जो owners हैं वो लोग financially बहुत ही बोलते हैं ना, financially devastated हो गए हैं. उनके मतलब rental का issue हो गया, deposit का issue हो गया, धंधा नहीं है, चल नहीं रहा है. I believe, and frankly speaking, deep down inside, most of you might also be thinking about this, is that it is an field, opening field for new players. Jabhi 50% existing restaurants band hote hai, I know aapne se thode bahut restaurant owners honge, unko ye baat bahut buri lagegi. Main bhi ek restaurant owner hu, but phir bhi main ye bol raha hu ki 50% jabhi market mein se competition eradicate ho jata hai, to wo competition, वो जो marketplace है वो free हो जाता है. It is available for everybody. So you have to think as new restaurant owners to take advantage of this situation. I know it sounds little hypocritical, it sounds little rude कि यार आप ऐसे कैसे सोच रहे हो, धंधे बंद हो रहे हैं. लेकिन धंधे में ऐसा ही सोचना पड़ता है. अगर आप किसी का नुकसान ये दूसरा किसी का फायदा होता है. और अभी के तारीख में जो action लेगा अगले 3-6 महीने में जो रेस्टोरेंट खोलेगा, जैसे जैसे कोरोना का क्योर आएगा या कोरोना का जो इफेक्ट है वो स्लोली स्लोली कम होते जाएगा. अभी थोड़ा सा कोरोना का इफेक्ट ज्यादा है, बट मैं इमीडिएटली चालू करने की बात नहीं कर रहा हूँ. अगले 6 महीने में, अगले 8 महीने में जो रेस्टोरेंट खोलेगा उसको एडवांटेज मिलेगा, क्योंकि ही विल बी एबल टू प्रमोट हिज रेस्टोरेंट एज अ न्यू हाइजीनिक कंसेप्ट. बिकॉज दिस इज माइट नॉट बी पॉसिबल फॉर द एग्जिस्टिंग रेस्टोरेंट ओनर्स, और इट विल बी लिटिल हार्ड फॉर देम टू चेंज. उनको चेंज होने को थोड़ा ये लगेगा, लेकिन नया जो आएगा वो बाकी सब सिस्टम्स लेके आ सकता है. इफ आई सी दिस एज वन ऑफ द बिगेस्ट अपॉर्चुनिटीज, आई सी दिस एज वन ऑफ द बिगेस्ट अपॉर्चुनिटीज फॉर स्टार्टिंग अ रेस्टोरेंट, फॉर ग्रैबिंग दैट 50% मार्केट शेयर विच इज ऑलरेडी ओपन. क्योंकि जो बाकी के रेस्टोरेंट है वो लोग जो एग्जिस्टिंग रेस्टोरेंट खुलेंगे उनको वो जो बिजनेस मिलते जाएगा. आप जब भी नए जाओगे तो यू विल हैव अ लॉट ऑफ एक्सेप्टेंस, लॉट ऑफ थिंग्स टू लर्न, लॉट ऑफ थिंग्स टू इंप्लीमेंट, एंड पीपल विल एक्सेप्ट यू बिकॉज ऑफ योर न्यू कंसेप्ट. सो फाइंड द व्हाई एंड यू विल गेट टू नो द हाउ. मतलब आप पहले खुद के मन में झांक के देखिए
कि व्हाई डू यू वांट टू ओपन अ रेस्टोरेंट, व्हाई डू यू वांट टू ओपन अ रेस्टोरेंट, व्हाट आर योर ड्रीम्स एंड डिजायर्स, आई वांट यू टू टाइप इन द चैट बॉक्स आपका ड्रीम क्या है, आपका डिजायर क्या है. यू आई विल वेट फॉर दिस, आई मीन आई डोंट वांट टू बी एक्स्ट्रा फास्ट अबाउट दिस, बट यू हैव टू थिंक अबाउट योर ड्रीम्स एंड योर डिजायर्स. आई नो दिस साउंड्स लिटिल कॉर्नी, थोड़ा सा ये फिल्मी लग रहा है, बट जब तक आप आपका गोल्स लिखे नहीं निकालोगे, जब तक आप आपका गोल सोचोगे नहीं और वो पेपर पे नहीं उतारोगे, तब तक आप उसको फॉलो कैसे करोगे. सो टेल मी व्हाट आर योर ड्रीम्स. यश इज सेइंग क्रिएटिंग वेल्थ, दैट इज एन ऑसम ड्रीम, इट इज रियली एन ऑसम ड्रीम. सो टाइप इन द चैट बॉक्स इफ यू आर टेकिंग डाउन द नोट्स, व्हाट आर योर, टाइप दिस क्वेश्चन इज व्हाट आर योर ड्रीम्स. Galaxy J2 is saying that I want to own a chain of restaurants, specialist different cuisine, especially Indian, Thai, Chinese. Amazing, amazing. I love that. So you have to be very specific about your dreams and your desires. Saurabh Rana is saying own my own franchise. Amazing. Saurabh Das is saying for generating side income. Great. Mohammed Sohail is saying starting my dream restaurant. Great. Pravjal is saying, where did Pravjal go? Serve customers and I feel happy. Okay. That is amazing too. Manmeet ji is saying satisfying people with good taste. Bhatpul ji is saying giving an experience to the guest. Amazing. I want to create a passive income. Passive income is a very good dream. Passive income is a really good dream. So I believe more or less everybody of you who want to start a restaurant want to create some kind of wealth, generate income, at the same time satisfy the hunger of people, give them good service. And Soumya Devi is saying, always wanted to do something in a creative side. This is one of the best ways to do that. I want to own a restaurant that contains seafood. And good, good, good. So, chat में लिखने से अलावा आप आपके book में आप जो notepad लिखा है उसमें ये सवाल लिखिए और ये इसके ऊपर आप ज्यादा सोचिए. जितना आप refine करके सोचेंगे उतना आप इसके ऊपर आगे बढ़ेंगे. दूसरा question है, sorry, दूसरा question है, what are the major fears? आपका मेजर फियर्स एंड फ्रस्ट्रेशंस क्या है व्हेन इट कम्स टू स्टार्टिंग अ रेस्टोरेंट? व्हाट्स स्टॉपिंग यू फ्रॉम अचीविंग योर गोल्स? आपका ये गोल्स जो है उसको अचीव करने के लिए क्या आपको रोक रहा है, इसके बारे में भी आपको सोच के टाइप करना होगा. टाइप दैट, फोकस ऑन दैट एंड टाइप दैट. लैक ऑफ एक्सपीरियंस, money confidence, immense. I can solve the money problem for you. I can solve the experience problem for you. I don't see any problems. Business maturity, selection of location, licensing, bureaucracy, all these problems can be sorted out. Security, investment, lack of experience, how to find a niche, loan EMI, front and investment and weekday footfall, lack of experience, money confidence, stability. Great, great, great. Authentic food chain, amazing. I don't have any problems. Zulfiqar, that is good, so good for you. Abhijit Sarkar is saying money. Money is not a problem. Money is a resource. It can be solved very easily. And nowadays, money is very easily accessible. Money and lack of experience. So it was so great to listen, read your major fears and frustrations. But I want you to work on that more. You want to focus on more. Write it down in your journal, in your notepad. Write it down. Focus on that. क्या क्या चीजें आपको लग रहा है कि उन चीजों की वजह से आपको issue आ रहा है? Struggles in funding, lack of experience, proper location, X factor for things that add in my restaurant. Don't know how to add. Someday you will get it. Don't worry. So this is the second thing which I want. First was the dreams and desires. Second was the major fears and frustrations. Third is, what are your goals in coming 5 to 10 years? आपके अगले 5 से 10 साल में कौन से goals हैं? You want to work on those. So what are the goals you want to achieve financially, mentally, physically, in other areas? वो सब areas में आपको कौन से goals attend करने हैं? Cannot hear your voice. Everybody else can hear my voice. I believe my voice is yes.
There should be something wrong with your issue. I don't think my voice has a problem. Okay. So, Sanket is saying enough wealth for retirement. Two restaurants. Okay. Amazing. So, work on this also. This is the third thing. First is the dreams and desires. Second is the fears and frustrations. Third is your goals. Ye teen cheeze aapki ekdam clear honi chahiye. And that will give you a lot of clarity. And if you don't write on these things, I don't think you will be on a path to. क्योंकि जिधर पहुंचना है उसके पहले कहां पहुंचना है वो आपको लिखना बहुत जरूरी है. आपके फियर्स एंड फ्रस्ट्रेशंस की वजह से आपको मालूम पड़ेगा कि एग्जैक्टली आप कहां पे अटक रहे हो और कौन से जगह से आपको प्रॉब्लम जा रहा है. आपके ड्रीम्स एंड डिजायर्स से मालूम पड़ेगा आपको कहां पे जाना है, आपका गोल क्या है. और आपका गोल 5 to 10 years में आपको एग्जैक्टली मालूम पड़ेगा कि मुझे क्या क्या करना है. तो ये आपको लिख के निकालना बहुत जरूरी है. आई बिलीव सौरभ दास इज सेइंग क्रिएटिंग मल्टीपल इनकम सोर्सेज एंड improving lifestyles, wealth and peace, to create monopoly in my area, that is a very good goal. Manmeet, sounds little dominating, but it is good. I mean, if it is okay for you, I don't mind. So work on these three things. Now let me tell you what I have in store for you. I'll be sharing with you the first training, how to select the perfect location for your restaurant. It is a pre-recorded video. The link of it will be shared in your WhatsApp class. Are you ready for it? Type ready, R-E-A-D-Y. This is an in-depth video for around 20 to 25 minutes, which is really going to blow your mind about choosing the right location in your restaurant. Iska link jo hai, ye main WhatsApp mein aapko bhejunga. Aur uske saath main aapke liye aur kuch chota sa laya hu. After that video is done, I want to do a small task. Ek chota sa kaam karna chahta hu, aapne karna hai. I give a small award after completing that video. So video complete karne ke baad main aapko ek link dunga homework karne ke liye. Wo homework matlab ek basically form hai, wo jo online aapko jaake fill karna hai. Wo form fill karke jab hi aap submit button type karte ho to aapko ek unique link diya jata hai. Wo link pe click karke aapko khud ke liye ek award badge banana hai. There is a software called canva.com. it is free software. Wahan pe jaake aapko register karna hai aur free mein aur वो अवार्ड बनाना है. आज शाम को 6 बजे वो जो व्हाट्सएप ग्रुप है वो मैं ओपन करूंगा और उस ग्रुप पे आप वो अवार्ड शेयर करेंगे और उसके बाद आज शाम का जो टॉपिक है वो मैं आपको दूंगा. सो दिस इज नॉट लाइक अ प्लेन लेक्चर काइंड ऑफ थिंग. आई हेट लेक्चर फ्रेंकली. सो दिस इज लाइक अ गेम. एक लेवल आप क्रॉस करते हैं फिर आपको एक लेवल 1 का बैच, लेवल 2 का बैच मिलता है. ये आपका लेवल 1 है और जो वीडियो आप देखने वाले वो आपका लेवल 2 है. तो आफ्टर दैट यू विल गेट अ लेवल 2 बैच. यू विल शेयर दैट बैच एंड देन यू विल गेट अ लेवल 3 वीडियो. यू विल शेयर दैट लेवल 3 का बैच एंड यू विल गेट अ लेवल 4 वीडियो. सो वी गाइस आर गोइंग टू प्ले अ गेम. इज इट कूल फॉर यू गाइस? टाइप एक्साइटेड इफ यू गाइस आर कूल विद इट. जिन्हें बैच बनाना जम रहा है वो बनाइए, जिन्हें बैच बनाना नहीं जम रहा है टेंशन मत लीजिए. वीडियो देखिए और वो होमवर्क कीजिए. ऐसा कोई मैं कोई बहुत बड़ा आपसे एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ, ना ही ये कोई रॉकेट साइंस है. इनफैक्ट आई एम फ्रेंकली स्पीकिंग आई एम वेरी बैड एट स्टडीज. सो आई मीन टू गिव यू अ रेफरेंस, मुझे 10th में सिर्फ 67% मिला है. सो दैट शोज दैट हाउ मच आई एम गुड. आई जस्ट वॉन्टेड टू मेक दिस थिंग एक्साइटेड फॉर यू. इसके लिए मैं आपके साथ में वो वीडियो का लिंक शेयर करूंगा, होमवर्क का लिंक शेयर करूंगा. अगेन मैं आपको बोल देता हूँ, वीडियो देखिए स्टेप 1. स्टेप 2 इज होमवर्क कीजिए और होमवर्क इन द सेंस वो लिंक क्लिक कीजिए और आपको एक ऑनलाइन फॉर्म आएगा. उसमें ये जो लोकेशन के रिलेटेड 2-3 सिंपल सवाल है वो बताए. उसमें आप हिंदी में इंग्लिश में आप टाइप कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं. सबमिट कीजिए वो फॉर्म और उसके बाद आपको एक लिंक आएगा. वो लिंक क्लिक करने के बाद में एक टेम्पलेट खुलेगा अवार्ड का. वो टेम्पलेट कैनवा पे जाके चेंज करना है. उसमें आपका फोटो डालना है और क्रिएट करना है. जिन लोगों को जमता है कीजिए, जिन लोगों को नहीं जमता है दैट इज फाइन. ओके, सो I already told you this, how to create an award batch. Create an award batch by submitting the form. So all the links will be shared on your WhatsApp group.
I will try to upload this video as soon as it is processed and ready. But you have to give me some time. Give me at least half an hour or 1 hour. And check out in the description section. Those who are joining now, check out in the description section. After an hour or so, I will be uploading the recording of this video. So, see you with your batches in the evening. Aaj sham ko evening mein milte hain. WhatsApp pe abhi WhatsApp group mein abhi wo link ke liye wait kijiye. Main aapko video ka link dunga aur jo chhota sa homework hai uska link dunga. Homework matlab ek link mein jaake click karna hai, form fill karna hai aur aapko aapka badge banana hai. It is very simple and it is explainable. Try to do it. Those who are not doing it, that is fine. Come in the evening at 6 o'clock because I am going to give you how to select your own concept. Uske bare mein sham ko dunga. Abhi main aapko location ke bare mein video de raha hu. Okay. Take care. Bye bye. I will see you in the evening at 6 o'clock with all your badges. Take care. Bye bye. Check out the WhatsApp group. I will be sharing the video link soon.